1 कप सिरप और 20 बच्चों की डेथ। ये कोई रूमर्स नहीं है, ये इंडिया 2025 का एक रियल केस है। मध्य प्रदेश और राजस्थान में बच्चे सिरप लेने के बाद कोलैप्स हो गए, वॉमिटिंग, किडनी फेलियर और फिर डेथ। लैब रिपोर्ट्स आई, कॉज मिला, सिरप के अंदर था डाइथीसाइलिन ग्लाइकोल। बेसिकली मेडिसिन में डीईजी का अलाउड लेवल होता है 0, बट इन केस में डीईजी था 48.6 समथिंग %। मतलब आधी बोतल मेडिसिन नहीं, एक इंडस्ट्रियल केमिकल थी। ये कोई डोजिंग मिस्टेक नहीं, पूरे सिस्टम का फेलियर था। रॉ मटेरियल टेस्टिंग फेल, सप्लायर वेरिफिकेशन फेल, बैच रिलीज फेल। जब ये सिस्टम फेल होता है तो बच्चे मरते हैं, और यह कोई पहली बार नहीं हुआ है। स्टे ट्यून्ड फॉर पार्ट 2।